गोविंदा के पैर में लगी गोली, खुद की रिवॉल्वर से हुई मिसफायरिंग। हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। बॉलीवुड एक्टर गोविंदा के पैर में गोली लगने से वो घायल हो गए हैं। उन्हें खुद की पिस्टल से चली गोली लगी है। घटना मंगलवार सुबह करीब 4:45 की है। ऑपरेशन कर उनके पैर से गोली निकाल ली गई है। एक्टर फिलहाल खतरे से बाहर है। दैनिक भास्कर को दिए इंटरव्यू में डीसीपी दीक्षित गेडाम ने बताया कि जिस समय घटना हुई उस समय गोविंदा घर में अकेले थे। उनके पास एक लाइसेंसी रिवॉल्वर है। रिवॉल्वर में गलती से गोली चली जो उनके पैर में लगी है। इस मामले से जुड़ी कोई शिकायत दर्ज नहीं करवाई गई है। मामले में कुछ भी संदिग्ध नहीं है। दैनिक भास्कर के करीबी सूत्रों के अनुसार गोविंदा को अपनी रिवॉल्वर साफ करते हुए मिस फायरिंग से गोली लगी। मुंबई पुलिस ने मौके पर पहुंचकर उनकी रिवॉल्वर जब्त कर ली है। गोविंदा खतरे से बाहर हैं। जानकारी के मुताबिक गोविंदा गोली लगने से उनके पैर से काफी खून बह गया था। इलाज के लिए अंधेरी के क्रिटी केयर हॉस्पिटल में उन्हें भर्ती कराया गया है। हॉस्पिटल से जुड़े सूत्रों के अनुसार शुरुआती इलाज के बाद अब गोविंदा खतरे से बाहर हैं। उनकी बेटी टीना नर्मदा फिलहाल अस्पताल में उनके साथ मौजूद हैं, जबकि उनकी पत्नी सुनीता कोलकाता में है, जहां गोविंदा का प्रोग्राम होने वाला था। एक प्रोग्राम में शामिल होने कोलकाता रवाना होने वाले थे। गोविंदा की मैनेजर शशि सिन्हा ने बताया है कि वो एक प्रोग्राम के लिए कोलकाता जा रहे थे। 6 बजे की फ्लाइट थी। अलमारी में पिस्टल रखते हुए मिसफायरिंग हो गई और उनके घुटने के नीचे गोली लग गई। उन्हें तुरंत अंधेरी के अस्पताल में ले जाया गया। गोली निकाल ली गई है। उनकी हालात खतरे से बाहर है। घबराने की कोई बात नहीं है। कुली नंबर 1, हीरो नंबर 1, राजा बाबू, छोटे सरकार, हद कर दी आपने जैसी फिल्मों का हिस्सा रहे गोविंदा बीते 5 सालों से फिल्मों से दूर हैं। उनकी आखिरी रिलीज फिल्म 2019 में रंगीला राजा है। तो गोविंदा 28 मार्च को शिवसेना में शामिल हुए थे। इस दौरान महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे भी मौजूद थे। पार्टी ज्वाइन करने के बाद गोविंदा ने कहा था, मैं 2004 से 2009 तक राजनीति में था। ये आयोग है कि 14 साल बाद मैं फिर से राजनीति में आया हूँ। मुझ पर जो विश्वास किया गया है मैं उसे पूरी तरह से निभाऊंगा। गोविंदा ने 2004 में कांग्रेस के टिकट पर मुंबई नॉर्थ से लोकसभा चुनाव लड़ा था। उन्होंने भाजपा के राम नाईक को 48,271 वोटों से हराया था। एक्टर 2004 से 2009 तक सांसद रहे थे। अपनी फिल्मों में अक्सर सबको हंसाने वाले गोविंदा ने रियल लाइफ में बेहद ट्रैजिक समय भी देखा है। साल 2014 में दिए गए इंटरव्यू में एक्टर ने बताया था कि उन्होंने अपने परिवार में 11 मेंबर्स की डेथ देखी है। गोविंदा के अनुसार वो दौर उनकी लाइफ का सबसे चैलेंजिंग और इमोशनली तोड़ देने वाला समय था।